हेलो एवरीवन। आज फिर मैं सुबह जल्दी उठा, उठते ही भगवान का नाम लिया और फिर हमारे घर एक नन्हा मेहमान आया है। वो नन्हा मेहमान बहुत ही शरारती है। अभी से ये हमारे साथ ही रहेगा। उसका नाम मैंने दिया है कैपुचिनो। मैंने अपनी बाइक उठाई, बाइक स्टार्ट की और चल दी अपनी मंजिल की ओर। यहाँ काफ़ी तेज़ बारिश हो रही थी। कल से ही बारिश काफ़ी तेज़ हो रही है दिल्ली में। फिर भी मैंने देयर वाज नो टेनिस लेसन टुडे बिकॉज ऑफ द रेन। सो आई स्टार्ट डूइंग माय फिटनेस में सबसे पहले मैंने वार्म अप किया, उसके बाद थोड़ी सी स्ट्रेचिंग की, उसके बाद फिर से वही अपने 600 स्किपिंग रोप किए और 60 पुशअप्स किए, लंजेस किए और लंजेस के बाद मैंने सिंगल लेग स्क्वाट्स किए। आज मैं काफ़ी थका हुआ था, लेकिन फिर भी मैंने अपने आप को पुश किया एक्सरसाइज करने के लिए। अब मुझे लग रहा है कि मेरी स्ट्रेंथ इम्प्रूव हो रही है। आज मुझे बहुत खुशी हुई, किसी भाई ने मुझे कमेंट किया था कि मुझे अपने पुशअप्स करते हुए एल्बो का पोस्चर करेक्ट करना चाहिए। मैंने ट्राई तो किया है, लेकिन आई डोंट थिंक कि वो अभी परफेक्ट हुआ है। मैं स्लोली उस पर काम कर रहा हूँ और जल्दी आप लोग उसमें इम्प्रूवमेंट देखेंगे। मुझे आप लोगों के गाइडेंस की, आपके प्यार की बहुत ज़रूरत है। बिना उसके इट विल बी हार्ड फॉर मी टू डू एनीथिंग टू मोटिवेट माई सेल्फ। आप लोग मुझे सजेस्ट करते रहिए, मुझे करेक्ट करते रहिए। आई विल ट्राई माई बेस्ट कि मैं आप लोगों की एडवाइस मानूँ। आज के लिए बस इतना ही। कल से फिर मुलाकात होगी। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तब तक के लिए नमस्ते।